हाय फ्रेंड्स, हरी टेक्निकल को आपको स्वागत है। मैं आज आपको दिखाना जा रहा हूँ कि जो कारपेंटर कार्विंग वुड कार्विंग होती है वो कैसे होती है। तो आपने हमारा चैनल में नया है तो हमारा चैनल को अब सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए और हमारे जो नए नए वीडियो है आपके पास जरूर पहुँचे। चलते दिखते हैं किस तरह वुड कार्विंग होता है मानव। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ जो हमारा कारपेंटर भाई है वो किस तरह से उसके हाथों से जो लकड़ी होती है, लकड़ी की डोर जो बनती है उससे किस तरह से वो डिजाइन करती है, वो कार्विंग होती है, मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। तो आपको ये वीडियो दिखना है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, क्योंकि हमारा जो नए नए वीडियो आपको जरूर पसंद होती है। मैं पहले से ही बता रहा हूँ, अभी भी बता रहा हूँ, मैं एक चैनल में दो रिलेटेड वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। एक है कारपेंटर रिलेटेड, दूसरी है इलेक्ट्रिशियन रिलेटेड। मेरे चैनल को विजिट कीजिए और बहुत सारी वीडियो देखिए। पहले देखते हैं किस तरह से हमारे जो हमारे कारपेंटर भाई है और किस तरह से वुड कार्विंग कर रहे हैं, जो लकड़ी के ऊपर से डिजाइन करके देखते हैं। उसके बाद किस तरह उसके मशीन में वो मशीन लगाकर उसको क्लीन करते हैं और सारी की सारी देखते हैं। चलिए। देखिए, इसी तरीके से जो हमारा कारपेंटर भाई आती है, इसी तरीके से जो लकड़ी के ऊपर पहले से आर्ट करके उसके बाद वो जो रेकी होती है उसको बोलती है, उसने उसके मदद से इसी तरह डिजाइन करके उसके बाद उसको क्लीन करके, देखिए इसी तरह क्लीन करके उसके बाद क्लीन करके पॉलिश करते हैं। हमारा चैनल आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए। थैंक यू।